संसारक से पहले माँ ने सिर पर शादी का सेहरा सजाया। सुनाम उधम सिंह वाला। छुट्टी पर घर आए आर्मी जवान की सड़क हादसे में मौत हो गई, उसका साथी जख्मी हो गया। जानकारी के अनुसार सुनाम के गांव सेरो मॉडल टाउन के नौजवान इंद्रजीत सिंह कुछ दिन पहले फौज से छुट्टी पर घर आया था। सोमवार शाम को अपने साथी गुरविंदर सिंह के साथ पटियाला घूमने जा रहा था। अचानक लहारा रोड पर उसकी कार एक ब्रेक से टकरा गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि हादसे में इंद्रप्रीत सिंह की मौके पर ही मौत हो गई। उसके साथी जवान गुरविंदर सिंह को गंभीर चोट आई है, उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। हादसे की भेंट चढ़ा आर्मी जवान सिख रेजिमेंट में तैनात था और घर का इकलौता बेटा था। मौत की सूचना मिलते गांव में मातम छा गया। चीख पुकार और गमगीन माहौल के बीच युवा फौजी का मंगलवार को गांव में अंतिम संस्कार कर दिया गया। मां ने अंतिम संस्कार से पहले अपने बेटे के सिर पर शादी का सेहरा सजाया। इस मंजर को देखकर हर किसी की आंखें नम हो गई। पूरे सैन्य सम्मान के साथ वीर बलिदानी का उनके पैतृक गांव में दाह संस्कार कर दिया गया। तो दोस्तों, मैं भगवान से यही दुआ करता हूँ कि वीर जवान की आत्मा को भगवान अपने श्री चरणों में स्थान दे और इस दुख की घड़ी में उनके परिजनों को दुख सहन करने की क्षमता दे। जब तक सूर्य चांद रहेंगे तब तक वीर बलिदानी आपका नाम रहेगा। कि खुशनसीब होते हैं वो लोग जो वतन पे मिट जाते हैं, मरकर भी वो लोग अमर हो जाते हैं। करता हूँ तुम्हें सलाम ए वतन पर मिटने वालों, तुम्हारी हर सांस में बसता तिरंगे का मान है। कि कभी ठंड में ठिठुर कर देख लेना, कभी जलती धूप में चल कर देख लेना, कैसी होती है मुल्क की हिफाजत कभी शरद पे चल के देख लेना। कि आँखों से आंसुओं की धारा रुकती नहीं है, रोते रोते गला बैठ जाता है। कभी उन वीर बलिदानियों के परिवार से मिलिए, एक अजब सी शून्यता होती है उनकी आँखों में, मानो इंतजार में पथरासी गई हो वो आंखें। कभी कोई छंद भर याद भर भी दिला दे उन्हीं पथराई आंखों से, गंगा जमुना बह निकलती है। वीरगति को प्राप्त हुए जवान बेटे के पार्थिव शरीर को देखकर मां का कलेजा फट सा जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को अनदेखा ना करें। देश के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले उन वीर बलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक एक शेयर और हमारे इस YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपसे फिर मुलाकात होगी नई किसी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।